welcome to the second or third, yes, fourth, not second, not third, it is the fourth session of the day. Let's crack UPSC CSE with India's largest learning platform, that is Unacademy. Everybody knows this. On Unacademy, there are many benefits. First and most important benefit of Unacademy is that you will get daily live classes, which are very crucial and very important for your pre as well as main preparation, guys. On Unacademy, we provide you structured courses, which are mainly available on Plus and Iconic platforms. So if you want to study in a structured manner, you should be either on the Plus or on the Iconic platform, guys. And then the next benefit is that on Unacademy, we conduct regular live test and quiz. Like, I am conducting live test every day at 8 a.m. in the morning and every day at 4 p.m. in the evening. So don't miss these tests. Then on Unacademy, everything that is happening is in recorded format, so you will get unlimited access to each and everything. For that, you need to download this Unacademy learning app and start enjoying learning. This is my Telegram channel, guys. Please subscribe to this Telegram channel. This is my Unacademy profile. Please follow me on Unacademy and dedicate your hats to me on Unacademy. These are India's top educators who will help you to crack UPSC CSE examination. I am already one of them, guys. Thank you very much. On Unacademy, we provide you comprehensive syllabus coverage. Here you can see the different topics that we cover. Good noon, Aisha. When you are going on Plus, guys, you will get live class, test series, unlimited practice and structured schedule. So these four benefits are there of the Plus, and these are the different plans that are available related to Plus subscription. For that, even if you use this code SKUS, that is a viral code of success, you need not to pay this much for these plans. You can simply get it in this discounted price. Good noon, Rahul. When you are going on Iconic, guys, all the benefits of Plus are there. Uske saath, you will get extra a personal coach, daily mains question and answer practice, study planner and a personalized feedback. Which are extra benefits milte, isme bhi ye 3 plans available, 12, 24 and 36 month ka. And if you start using SKUS code, it will give you 10% discount and you can enjoy this in a discounted price. Sujo Shinna, good afternoon. ऑप्शनल के लिए भी हमने अलग अलग प्लान आपको दिए, उसमें भी वायरल कोड ऑफ सक्सेस SKUS आपको 10% डिस्काउंट देता है एंड यू कैन एंजॉय ऑप्शनल कोर्स इन अ डिस्काउंटेड प्राइस. Unacademy Combat, ऑलरेडी दो Unacademy Combat हो चुके हैं एंड द थर्ड इज ऑन द वे. थर्ड Unacademy Combat ऑन 3rd ऑफ जनवरी, दिस विल बी द फर्स्ट कॉम्बैट ऑफ द न्यू ईयर, गाइज. सो आर यू एक्साइटेड टू डू दिस कॉम्बैट इन दिस न्यू ईयर? Rahul Das, much better, not a fully recovered, but yes, like 70% recovery is there, 30% is left. Good afternoon, Ramandi. So be ready, and yes, while enrolling to this Unacademy Combat of 3rd January, you have to use this code SKUS. It is very important and very crucial. Your prelims is just 6 months away, guys. So for that, we have launched few courses on Plus. This is the batch course that has started on 28th of December. And these are the batches, 6 month batch courses, English Hindi bilingual. Sir, kya aapse baat ho sakti hai subscription ke regarding? Yes, Aisha, bilkul, you have my number, right? Then 1 year ke liye free aapko Hindi, English and bilingual milega. 2 year ke liye bhi humne Hindi, English aur bilingual mein alag alag batch courses already launch kar diye hain. Okay, guys, jab aap Iconic subscription ki baat karte hain, to Iconic subscription jo hai, इसकी प्राइस हाइक होने वाली है. तो यू शुड बी ऑन द Iconic एज सून एज पॉसिबल, क्योंकि वहां पे आपको पर्सनल कोच मिलता है. यस सर, वी विल प्रे फॉर योर बेटर हेल्थ. यस, इट्स बिकॉज ऑफ योर प्रे दैट आई एम स्टिल टेकिंग क्लास. मतलब तबीयत खराब होकर भी हम सारे क्लास ले रहे हैं. आज तक मैंने मॉर्निंग के तीनों क्लास पूरे टाइम लिए. ओके, पर्सनल कोच मिलता है, मेंस की टेस्ट सीरीज होती है विथ इवेल्युएशन, स्टडी प्लानर, बूस्टर सेशन, वर्कशॉप, आंसर राइटिंग, एवरीथिंग इज देयर ऑन द Iconic, गाइस. ओके, एवरीवन शुड अटेंड माय 8 एम क्लास लाइव. लाइव टेस्ट होती है, सभी ने इसको अटेंड करनी है. और ये मिनी सीरीज जिसमें अभी आपको यूट्यूब पे, ये तो आप कर ही रहे हो. ओके आयशा, आयशा आई एम नॉट अलाउड टू शेयर नंबर हियर. हाउ यू कैन गेट दैट नंबर, गाइस? कैन यू हेल्प आयशा टू गेट माय नंबर? दिस इज स्पेस, अ कोर्स ऑन स्पेस टेक्नोलॉजी ऑन Plus, गाइस. यू कैन एंजॉय दिस ऑन Plus. ओके, सो यस्टरडे वी डिस्कस्ड अबाउट बायोम, माइक्रोबायोम, बायोटा, क्लासिफिकेशन ऑफ बायोम्स. बायोम्स हो गया हमारा, टुंड्रा बायोम हमने डिस्कस कर लिया, टैगा बायोम हमने डिस्कस कर लिया, टेम्परेट डेसिड्यूस बायोम भी हमने कल डिस्कस कर लिया. उसके बाद हमने कोल्ड डेजर्ट के बारे में भी डिस्कस किया था, राइट? गुड आफ्टरनून मधु, वेरी गुड आफ्टरनून. देन पॉटफॉल सॉइल के बारे में किया था, टैगा एवरग्रीन कॉनिफेरस फॉरेस्ट होता है. ये पूरा डिटेल में हमने बहुत बार डिस्कस किया, बहुत बार रिविजन भी किया है. अब हम सीधा टेम्परेट डेसिड्यूस में देख लीजिए, USA, whole of Europe and parts of China, eastern China. Okay,
ये है आपका टेम्परेट डेसिड्यूस फॉरेस्ट। ये देखिए टेम्परेट डेसिड्यूस फॉरेस्ट आपको कहाँ मिलते हैं, ईस्टर्न यूएसए, होल ऑफ यूरोप, ईस्टर्न चाइना, हिमालयन पार्ट ऑफ द इंडिया, देन साउथ ईस्टर्न ऑस्ट्रेलिया, साउथ वेस्टर्न साउथ अफ्रीका एंड दीज आर द पार्ट्स। ओके थैंक यू खुशबू। टेम्परेट डेसिड्यूस इंडिया में रेयरली मिलते हैं। अच्छा मुझे बताइए टेम्परेट डेसिड्यूस फॉरेस्ट में नॉर्मली अर्थ पे कितने सीजन होते हैं, बता सकते हो आप लोग नॉर्मली अर्थ पे कितने सीजन होते हैं? तो गाइज देर आर टू सीजन ऑन दी अर्थ, दिस इज नॉर्मल राइट, लेकिन इन टेम्परेट डेसिड्यूस फॉरेस्ट यू विल फाइंड फोर सीजन, जिसमें जो नॉर्मल दो सीजन है समर एंड विंटर ये तो है ही, इसके साथ साथ गाइज आपको यहाँ पे फॉल और स्प्रिंग ये दो एक्स्ट्रा सीजन मिलेंगे। तो इफ यू वॉन्ट समथिंग एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा यू शुड बी इन द टेम्परेट डेसिड्यूस फॉरेस्ट। तो विंटर स्प्रिंग समर एंड फॉल दीज आर द फोर सीजन दैट आर इन टेम्परेट डेसिड्यूस फॉरेस्ट। ओके सॉइल्स ऑफ टेम्परेट डेसिड्यूस फॉरेस्ट आर वेरी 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 फर्टाइल। दो चीजें बहुत यूनिक है यहाँ पे, आप अगर देखोगे बोरियल बोरियल या तेगा जो हमने देखा था इसमें आपको एवरग्रीन कॉनिफेरस फॉरेस्ट मिलते हैं। नॉर्मली एवरग्रीन आपको इक्वेटोरियल या फिर रेन फॉरेस्ट में मिलता है, लेकिन यहाँ पे आपको तेगा जो है ना बोरियल फॉरेस्ट ये आपको दे रहा है एवरग्रीन। दूसरी यूनिक चीज अगर हम टेम्परेट डेसिड्यूस फॉरेस्ट की देखें, हम नॉर्मली कहते हैं कि रिवर प्लेन्स जो है ना रिवर प्लेन्स ज्यादा फर्टाइल सॉइल होती है, यस दैट्स ट्रू, लेकिन उसके पीछे पीछे सबसे ज्यादा फर्टाइल सॉइल आपको मिलेगी टेम्परेट डेसिड्यूस फॉरेस्ट में। इट इज यूनिक चीज गाइस, टेम्परेट डेसिड्यूस फॉरेस्ट की सॉइल फर्टाइल होती है बिकॉज ऑफ लीव शेड करते हैं, ठीक है। देन हमने देखा था कि वो लीव शेड क्यों करते हैं, बिकॉज दे नीड टू कंजर्व द वाटर ड्यूरिंग विंटर। विंटर में पूरा जो लैंड है वो क्या है, फ्रोजन होता है, तो उस फ्रोजन लैंड में वाटर एब्जॉर्ब करना डिफिकल्ट है, तो इसलिए ये क्या करते हैं अपने लीव को शेड करते हैं, राइट। नेक्स्ट उसके बाद हमने देखा था टेम्परेट डेसिड्यूस फॉरेस्ट में आपको थ्री लेवल्स ऑफ प्लांट्स मिलते हैं। एक होता है ग्राउंड फॉरेस्ट फ्लोर जिसमें आपको लाइकेन मॉस इस तरह का फर्न वाइल्ड फ्लावर जैसा वेजिटेशन मिलता है। दूसरे श्रब्स मिलते हैं मिडल लेवल पे, और हायर लेवल पे आपको मैपल ओक बर्च मैग्नोलिया स्वीट गम एंड बीच ये प्लांट मिलते हैं। एंड वेरी इंपॉर्टेंट समटाइम्स टैगा एंड टेम्परेट डेसिड्यूस फॉरेस्ट एक दूसरे से ओवरलैप भी होते हैं। ये थ्री लेवल्स ऑफ प्लांट्स आपको इक्वेटोरियल रेन फॉरेस्ट में भी मिलते हैं, देन एवरग्रीन फॉरेस्ट में भी मिलते हैं, लेकिन कौन सा ट्रॉपिकल वाला, और टेम्परेट डेसिड्यूस में भी आपको ये मिलते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन। ओके आयशा इफ यू गो विद सचिन सर कोड रियली सर विल मेंशन यू अदर टीचर्स विल सी टू देम बट दे आर नॉट डूइंग। ओके खुशबू थैंक यू क्लियर। सो ये अलग अलग ट्रीज है, आप देखिए मैपल है, ओक है, बर्च ट्री है, मैग्नोलिया ट्री है, स्वीट गम है, बीच ट्री है। ओके टेम्परेट डेसिड्यूस फॉरेस्ट के हमने एनिमल भी देखे थे, वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। सम एनिमल्स इन दिस बायोम माइग्रेट और हाइबरनेट इन द विंटर, इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि ये माइग्रेट या हाइबरनेट करते हैं विंटर में, ठीक है। ये रहे आपके हॉक्स, कार्डिनल्स, ब्यूटीफुल क्रिएचर, आउल, स्नोवी आउल। मेरा तो मन कर रहा है कि मेरे ना लैपटॉप का बैकग्राउंड में मैंने ये स्नोवी आउल ही रखूँ, बड़ा ही प्यारा है यार ये। देन वायलेटेड वुडपेकर एंड द वाइट टेल्ड डियर, फिर रकून्स भी आपको यूएसए में मिलेंगे टेम्परेट डेसिड्यूस फॉरेस्ट। उसके बाद ओपोसम्स देखिए कितने बेबीज को कैरी कर रहा है अपने साथ, एंड पॉर्क्यूपाइंस। अब हम आते हैं कोल्ड डेजर्ट पे। कोल्ड डेजर्ट में गाइस हमने देखा था कि आपको ग्रीनलैंड में कोल्ड डेजर्ट मिलेगा, या हमने कल किया था ना कोल्ड डेजर्ट, कल हमने कोल्ड डेजर्ट डिस्कस किया था या नहीं, आई गेस हमने किया था। देखिए आपको ये मेनली टेम्परेट रीजन में मिलेगी। वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट अबाउट यू अबाउट दिस गाइस, कोल्ड डेजर्ट्स आर मेनली फाउंड इन टेम्परेट रीजन। ओके दे आर मेनली प्रेजेंट इन टेम्परेट रीजन। चलिए मैं आपको यहाँ पे कोल्ड डेजर्ट पे एक क्वेश्चन फ्रेम करता हूँ। विच ऑफ द फॉलोइंग इज एक विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ कोल्ड डेजर्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग इज कोल्ड डेजर्ट, ये क्वेश्चन है आपके लिए। अब मैं आपको ऑप्शन देता हूँ, देखते हैं कितने लोगों को आते हैं। नंबर वन पैटेगोनिया, नंबर टू
गोभी, नंबर थ्री लद्दाख, एंड नंबर फोर लाहुल स्पीति। अब इसमें से कौन सा कोल्ड डेजर्ट है ये आपको बताना है। ए वन एंड थ्री, बी वन टू एंड थ्री, एंड सी वन थ्री एंड फोर, एंड आई फोर्थ इज वन टू थ्री एंड फोर। चलो आप आंसर बताओ। वेरी गुड रमन, दीज आर कोल्ड डेजर्ट गाइस। पैटेगोनिया अर्जेंटीना वाला कोल्ड डेजर्ट है, गोभी कोल्ड डेजर्ट है, लद्दाख कोल्ड डेजर्ट है, और लाहौल स्पीति वैली जो है हिमाचल प्रदेश में, दैट इज ऑल्सो अ कोल्ड डेजर्ट। वेरी गुड आयशा, अर्चना, रमनदीप, मधु, ऑल आर कोल्ड डेजर्ट। ठीक है, तो आपको ये कोल्ड डेजर्ट मेनली मिलते हैं टेम्परेट रीजन में। ये पहला फैक्ट आपको प्रिलिम्स के लिए याद रखना है। देन कोल्ड डेजर्ट के बारे में याद रखिए, यहाँ पे स्नोफॉल इज वेरी कॉमन। मतलब इफ यू कंपेयर अ वार्म डेजर्ट एंड कोल्ड डेजर्ट, तो रेनफॉल इज मोर इन कोल्ड डेजर्ट। वार्म डेजर्ट कंप्लीटली ड्राई हो सकता है, लेकिन कोल्ड डेजर्ट में रेनफॉल होता है और मोस्ट ऑफ द केस में स्नोफॉल होता है। ओके, अगर रेनफॉल नहीं हो तो स्नोफॉल तो पक्का होता है, तो दैट इज कोल्ड डेजर्ट, स्नोफॉल वाला। वेरी गुड सीनू, रमनदीप, कपिल, राहुल, वेरी गुड वेरी गुड। चलिए आगे, दीज आर द कोल्ड डेजर्ट, प्लीज रिमेंबर देम। आ ग्रेट बेसिन, इट इज इन यूएसए, इट इज अ कोल्ड डेजर्ट। सेचुरा, इट इज इन साउथ अफ्रीका कोल्ड डेजर्ट। पैटागोनिया, इट इज अ कोल्ड डेजर्ट। देन ईरान का नॉर्दर्न वाला जो डेजर्ट है नियर कैस्पियन सी और नियर सेंट्रल एशियन रिपब्लिक, दैट इज कोल्ड डेजर्ट। किर्गिजिस्तान में कोल्ड डेजर्ट है। गोभी इज अ कोल्ड डेजर्ट। टकले का मकान ठंडा है, और इंडिया की तो आपको बताइए। तो ये कोल्ड डेजर्ट आपको याद रखने हैं, टकला मकान, गोभी, किर्गिज, ईरानियन, नॉर्थ वाला पार्ट, पैटागोनियन, सेचुरा एंड द ग्रेट बेसिन इन यूएसए। वी आर गोइंग अहेड। फिर हमने टेम्परेट ग्रासलैंड्स की बात की थी। बिफोर वी गो टू द टेम्परेट ग्रासलैंड गाइस, आप लोग आंसर करोगे, मुझे बताइए पुछताछ आपको कहाँ मिलती है। दीज आर द टेम्परेट ग्रासलैंड, पुछताछ कहाँ मिलती है। कैंटरबेरी आपको कहाँ मिलती है, कैंटरबेरी और कैंटरबेरी नाम की ग्रासलैंड, टेम्परेट ग्रासलैंड आपको कहाँ मिलती है। आपको डाउन्स कहाँ पे मिलते हैं, आपको स्टेपीज कहाँ पे मिलते हैं, स्टेपीज इज अ टेम्परेट ग्रासलैंड। देन आपको प्रेरीज कहाँ पे मिलते हैं, देन आपको वेल्ट कहाँ पे मिलते हैं, चलो बता दीजिए और जल्दी जल्दी। सर ये नाम कहाँ से लाया है, टकला मकान, पता नहीं रमनदीप, बट यूनिक नाम है ना, मुझे तो बड़ा अच्छा लगा कि ये नाम इन्होंने रखा है, क्योंकि उस नाम की वजह से ही सही, लेकिन आपके और मेरे चेहरे पे मुस्कुराहट तो आई। मैं तो वैसे भी सचिन सर का आफ्टरनून का लेक्चर कैसा होता है, एकदम बोरिंग, मोनोटोनस, मुझे भी नींद आ रही है, सुकून सर को भी नींद आ रही है, लेकिन अब क्या करें, सुकून सर क्लास ले रहे हैं तो पढ़ना पड़ता है, लाइक दैट आई नो दैट। इसलिए आई एम प्लानिंग कि नए साल से हम ना ये 1:30 PM वाला टाइम बदल देंगे, मस्त देखिए आराम करने का टाइम है और यहाँ पे सर से पढ़ना पड़ रहा है। सो गाइज पुस्ताज देख लीजिए, पुस्ताज दीज आर द टेम्परेट ग्रास लैंड इन हंगेरी एंड सराउंडिंग रीजन, दैट इज इन ईस्टर्न यूरोप, दैट इज इन ईस्टर्न यूरोप। इनको वेस्ट स्टेपीज भी कहते हैं। ठीक है, प्रेरीज आर इन नॉर्थ अमेरिका, पंपाज दे आर इन अर्जेंटीना एंड उरुग्वे। ये पूछना रह गया था आपको, पंपाज इज अ टेम्परेट ग्रास लैंड इन अर्जेंटीना एंड उरुग्वे। देन वेल्ट, बुश वेल्ट नॉर्थ अफ्रीका, हाई वेल्ट साउथ अफ्रीका, डाउन्स ऑस्ट्रेलिया एंड कैंटरबरी इज इन न्यूजीलैंड। तो ये हो गई आपकी टेम्परेट ग्रास लैंड। सर नहीं, आपकी क्लास में बहुत मजा आता है, आई नो इशिता, मैं मजाक कर रहा था, है ना। थैंक यू आयशा। अब देखिए यहाँ पे प्रेरीज देख लिया आपने, पंपास देख लिया आपने, वेल्ट्स देख लिया आपने, स्टेपीज देख लिया आपने, कुस्ताज देख लिया आपने, इवन दिस मांचूरिया ग्रासलैंड इज अ टेम्परेट ग्रासलैंड। ओके, बहुत कम जगह पे आपको मिलेगा, लेकिन याद रखिए मांचूरिया ग्रासलैंड इज अ टेम्परेट ग्रासलैंड, कैंटरबरी इज अ टेम्परेट ग्रासलैंड, एंड डाउन्स इज अ टेम्परेट ग्रास लैंड। आपको मैं भूलने नहीं दूंगा, सब चीजें हमेशा हो जाएगी। गुड आफ्टरनून खुशबू कुमारी। अब हम आते हैं टेम्परेट ग्रास लैंड में, मतलब ये टेम्परेट ग्रास लैंड क्यों है।
क्योंकि ये कंटिनेंटल है, आप देख लीजिए कंटिनेंटलिटी, प्रेरीज कोस्ट से दूर है, कोस्ट से दूर है, स्टेपीज कोस्ट से दूर है, कोस्ट से दूर है, कोस्ट से दूर है, कोस्ट से दूर है, देन वेल्ट, ये कोस्टल एरिया में है लेकिन माउंटेन्स आते हैं बीच में, ठीक है, डाउन्स दे आर नॉट एग्जैक्टली ऑन द कोस्ट, अब ये पंपास कोस्ट में है लेकिन ये कोल्डर डेजर्ट के नियर बाय है इसलिए ग्रास लैंड है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए वार्म करंट एंड टेम्परेट ग्रास लैंड, फाइन क्लियर, देन यहाँ पे भी देखिए टेम्परेट ग्रास लैंड वार्म करंट है, यहाँ पे भी वार्म करंट है इसलिए टेम्परेट ग्रास लैंड, वार्म करंट है इसलिए टेम्परेट ग्रास लैंड, ये लिंक याद रखिए, वार्म करंट के आसपास आपको टेम्परेट ग्रास लैंड मिल सकती है, मुझे भी ये फर्स्ट टाइम पता चला। चलिए आगे, तो कंटिनेंटल मतलब एक्सट्रीमिटीज होती है टेम्परेचर की, जब समर होगा तो वेरी हाई टेम्परेचर, जब विंटर होगा तो वेरी लो टेम्परेचर, आपको ये कंटिनेंटलिटी का इम्पैक्ट नॉर्दर्न इंडिया में दिखेगा, यू कैन एक्सपीरियंस दिस इम्पैक्ट इन नॉर्दर्न इंडिया। उसके बाद वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, हाँ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये आपका प्रिलिम का स्टेटमेंट है, दिस इज द स्टेटमेंट ऑफ योर प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन, ओके, द स्टेपी टाइप ऑफ क्लाइमेट इन साउदर्न हेमिस्फीयर इज नेवर सीवियर, वाओ, मतलब वेरी हाई टेम्परेचर इन समर एंड वेरी लो टेम्परेचर इन विंटर, दैट डजंट हैपन इन साउदर्न हेमिस्फीयर स्टेपी क्लाइमेट, वाओ वाओ, व्हाई, बिकॉज साउदर्न हेमिस्फीयर में जो स्टेपीज का क्लाइमेट मिलता है आपको, वहां पे ओशियन ज्यादा है ना, लैंड कम है, इस वजह से याद रहेगा स्टेपीज क्लाइमेट में कंटिनेंटलिटी इम्पैक्ट दिखता है, जिसमें एक्सट्रीमिटीज होती है टेम्परेचर की हाई और लो की, लेकिन साउदर्न हेमिस्फीयर में जब आप जाते हो तो स्टेपीज क्लाइमेट एक्सट्रीम नहीं होता, स्टेपीज क्लाइमेट कभी भी सीवियर नहीं होता। नो इशिता, आई एम नियरली 70% रिकवर्ड, अब बस 30% रह गया, कल तक हो जाएगा वो, डोंट वरी अबाउट दैट, क्लियर ये वाला पॉइंट, इसे आप मार्क कर लो, वेरी इंपॉर्टेंट, एज अ वेरी इंपॉर्टेंट, जहां जहां पे आपका लॉजिक काम नहीं करता वहीं पे यूपीएससी आपको फेल करने में लग जाती है, जहां लॉजिक काम करता है उनको मैं वेरी इंपॉर्टेंट कहीं नहीं बोलता, वो अपने आप आपको लॉजिकली याद रहता है, जहां लॉजिक काम नहीं करता वहां पे आपको मैं वेरी इंपॉर्टेंट बोलता हूँ। तो याद रखिए स्टेपी टाइप ऑफ क्लाइमेट इन द साउदर्न हेमिस्फीयर इज वेरी इज नेवर सीवियर। नेक्स्ट, द मैरिटाइम इन्फ्लुएंस इन द साउदर्न हेमिस्फीयर कॉजेज मोर रेनफॉल, मतलब ये जो वेल्ट्स है, उसके बाद आपके पंपाज है, उसके बाद आपके जो ऑस्ट्रेलिया वाला डाउन्स है या फिर न्यूजीलैंड वाला कैंटरबरी है, ये जो ग्रासलैंड्स है ना, इन ग्रासलैंड्स में नॉर्मल ग्रासलैंड में ना जो रेनफॉल होता है वो अप टू 75 सेंटीमीटर होता है, ठीक है, आप अगर डेजर्ट में जाओगे तो लेस देन 25 सेंटीमीटर टू 50 सेंटीमीटर तक रेनफॉल होता है, यहाँ पे ग्रासलैंड में 50 टू 75 के बीच में होता है, लेकिन अगर आप साउथर्न हेमिस्फीयर में जाओगे तो 2.5 सेंटीमीटर रेनफॉल ज्यादा होता है। राजस्थान इज एन एग्जाम्पल ऑफ एक्सट्रीम क्लाइमेट ऑफ कोल्ड एंड हॉट, यस राहुल दास, एंड दैट इज अ कंटिनेंटल डेजर्ट, राजस्थान जो है ना दैट इज अ कंटिनेंटल वार्म डेजर्ट, ठीक है, उस पर भी हम आने वाले, डोंट वरी अबाउट दैट। तो साउदर्न हेमिस्फीयर की दो यूनिक चीजें याद रखोगे, नंबर वन साउदर्न हेमिस्फीयर में एक्सट्रीमिटीज ऑफ टेम्परेचर नहीं होती ग्रासलैंड्स में, एंड नंबर टू साउदर्न हेमिस्फीयर जो है उसमें रेनफॉल कंपेयर टू अदर टेम्परेट ग्रासलैंड्स ज्यादा होता है, मोर रेनफॉल बिकॉज ऑफ द मैरिटाइम इन्फ्लुएंस, वी आर गोइंग अहेड। देन स्टेपीज आर प्रैक्टिकली ट्रीलेस एंड द ग्रासेस आर मच शॉर्टर, इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट गाइज, अगर आप टेम्परेट ग्रासलैंड में जाओगे, टेम्परेट ग्रासलैंड में ग्रास की जो हाइट होती है वो शॉर्ट होती है, और जो आपकी ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स है, जो आपकी ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स होती है, इन ट्रॉपिकल ग्रासलैंड में जो हाइट है ग्रासेस की वो ज्यादा होती है, और लॉन्गर ग्रासेस मिलेंगे आपको ट्रॉपिकल ग्रासलैंड में, टेम्परेट ग्रासलैंड में शॉर्ट ग्रासेस मिलेंगे, ओके, सो स्टेपीज आर प्रैक्टिकली ट्रीलेस एंड द ग्रासेस आर मच शॉर्टर, ग्रासेस मच शॉर्टर होते हैं, देन आपको अच्छा वेरी इंपॉर्टेंट न्यूट्रिशियस भी होते हैं, देन आपको रशियन यूक्रेन में ग्रासलैंड, ये कौन सी है, रिच ब्लैक अर्थ और चेरनोजेम, याद रखिए रिच ब्लैक अर्थ को, चेरनोजेम का मतलब क्या होता है, रिच ब्लैक अर्थ, सिंगल लाइनर आ सकता है,
What is Chernozem? Chernozem is the area in Russian Ukraine. Okay. Chernozem is the area in Russian Ukraine, which is a area of rich black earth. And this rich black earth is highly fertile. It is highly fertile, guys. ये हो गया आपका चर्नोजेम. प्लीज रिमेंबर दिस फॉर योर प्रीलिम्स. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. चर्नोजेम टॉपिक इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन. चलो आगे चले हम. नेक्स्ट देखिए, नेचुरल वेजिटेशन की आप बात करें तो यहाँ पे आपको मेनली ग्रासी वेजिटेशन मिलेगा, नियरली ट्रीलेस होते हैं. देन दीज एरियाज आर लेस सुटेबल फॉर फार्मिंग. लेकिन फिर भी प्रेरीज को हम क्या कहते हैं, व्हाट वी कॉल प्रेरी. प्रेरीज आर नोन एज बास्केट, ब्रेड बास्केट ऑफ द वर्ल्ड, क्योंकि सबसे ज्यादा वीट का प्रोडक्शन कहाँ होता है, प्रेरीज में ही होता है. तो दे आर लो, दो दे आर लेस सुटेबल फॉर एरेबल फार्मिंग, लेकिन ग्रास लैंड की वजह से दे आर मोर सुटेबल फॉर रैंचिंग और दे आर मोर सुटेबल फॉर नोमैडिक लाइफ. ओके, या फिर आप क्या कह सकते हो उसे, लाइफ स्टॉक फार्मिंग के लिए ये ज्यादा स्टोर सुटेबल है. जैसे आप एशियन स्टेपीज में जाओगे तो हॉर्स मिलेंगे, उसके बाद आपके जो प्रेरीज है प्रेरीज में जाओगे तो आपको रैंचेस मिलेंगे. मतलब हॉर्स पे बैठ कर ये काऊ बाइज क्या करते हैं, काउस को और बफेलोज को संभालते. सेम विल हैपन इन पंपास, वही डाउन्स में होता है. तो दीज आर मोर सुटेबल फॉर रैंचिंग. नेक्स्ट, एनिमल्स आपको यहाँ पे कोई ज्यादा एनिमल डाइवर्सिटी नहीं है. हॉर्सेस आर कॉमन इन एशियन स्टेपीज. हॉर्सेस आपको एशियन स्टेपीज में ज्यादा मिलेंगे. अब हम स्टार्ट करने वाले हैं डेजर्ट बायोम गाइस. और भी कुछ बातें हैं जो प्रेरीज के बारे में हमें करनी चाहिए, वो मैंने यहाँ पे मिस आउट की है. आपको क्या करना है, एक एनसीईआरटी ज्योग्राफी में एक चैप्टर है, देखिए ज्योग्राफी एनसीईआरटी में, उसमें टेम्परेज ग्रासलैंड या प्रेरीज बताया हुआ है, तो आप एक बार वो देख लीजिए. प्लस हम अभी थोड़ी थोड़ी देर के लिए गूगल पे जाकर कुछ चीज़ें प्रेरीज के बारे में देखते हैं. मुझे ना आपको प्रेरी डॉग शो करना है. डू यू नो वॉट इज प्रेरी डॉग? इट इज अ वेरी यूनिक ब्रीड ऑफ द डॉग गाइज. प्रेरी डॉग आपने घर पे रखना चाहिए. देख लो, ये है प्रेरी डॉग. क्या ये डॉग है, क्या ये कुत्ता है, क्या ये कुत्ता है? बिल्कुल नहीं. इट इज अ स्क्विरल लाइक एनिमल. यूरोज करके रहता है ये, इसे प्रेरी डॉग कहते हैं. कभी भी कंफ्यूज मत होइए. प्रेरी डॉग कहा मतलब ये है प्रेरी डॉग. प्रेरी डॉग मतलब ये है प्रेरी डॉग. प्रेरी डॉग मतलब दिस इज प्रेरी डॉग गाइज, दिस इज प्रेरी डॉग. ये यूनिक चीज है और इस तरीके से ही आपको वहां पे बेवकूफ बनाया जा सकता है. इसको याद रखिए, ठीक है, प्रेरी डॉग. तो एनिमल डाइवर्सिटी इन प्रेरीज अगर आप देखोगे, दीज आर द डिफरेंट एनिमल्स दैट नो दीज आर नॉट द एनिमल. चलो छोड़ो, ये फिर हम कभी, मुझे कल अगर टाइम मिलता है तो आई विल कवर दिस टॉपिक टुमारो. फिर से एक बार प्रेरी हम कर लेंगे. अब डेजर्ट बायोम में वेरी सिंपल पहला पॉइंट तो याद रखना है आपको, 1/5 ऑफ द अर्थ जो है ना, इट इज कवर्ड विद द डेजर्ट. डेजर्ट में जो सॉइल होती है सैंडी, ग्रेवली और स्टोनी होती है, नॉट अ बिग डील, सभी को पता है. यहाँ पे मैक्सिमम रेनफॉल आपको 50 सेंटीमीटर तक मिलेगा, उसके बियॉन्ड कभी नहीं जाता. उसके बाद ये सब पता है आपको, कैक्टस क्या करता है, लार्ज स्टेम है जो वाटर को स्टोर करते हैं. देन उसके स्टेम पे स्पाइन भी होते हैं ताकि थर्स्टी एनिमल उनके इसको खा ना सके. देन ये ब्लैक टेल्ड जैक रैबिट, अब देखिए वेरी गुड इम्पॉर्टेंट, आपके टुंड्रा रीजन में एनिमल की बॉडी की साइज और ईयर की साइज बताइए. द साइज ऑफ द एनिमल्स बॉडी इन टुंड्रा रीजन एंड द साइज ऑफ एनिमल्स बॉडी, सॉरी ईयर एंड लेग्स इन टुंड्रा रीजन. टेल और ईयर का साइज बताइए, चलो जल्दी से. हाँ, टुंड्रा रीजन का चलो बताओ. यस, मीर कैट ही है वो कपिल, दैट इज नोन एज मीर कैट ओनली. टुंड्रा रीजन में बॉडी साइज लार्ज होती है और ईयर और टेल स्मॉल होते हैं, स्मॉल ईयर एंड टेल. लेकिन अगर आप वार्म डेजर्ट में जाओगे, वार्म डेजर्ट में आपको एनिमल्स ऐसे मिलेंगे जिनके ईयर्स लार्ज होते हैं ताकि
वो अपने बॉडी की हीट बाहर रिलीज कर सके। लार्ज साइज के होते देख लीजिए, ये है आपका ब्लैक टेल्ड जैक रैबिट। ब्लैक टेल्ड जैक रैबिट भाई, इसके कान देखो हाथी के कान जैसे दिख रहे हैं, ब्लैक टेल्ड जैक रैबिट। और आपने बहुत बार देखा होगा व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे या सोशल मीडिया पे ना, इसके एक वीडियोज आते हैं, ये रैबिट भाग रहा है और इसके पीछे दो डॉग्स लगे रहे होते हैं या तीन डॉग्स, और ये उनके पकड़ में आता नहीं है। तो अगर आप चाहो तो जिंदगी में कुछ भी कर सकते हो, लाइक दैट ऐसे वीडियोज आते हैं। टेल इज क्लियर। तो ब्लैक टेल्ड जैक रैबिट, ये सब अडेप्टेशन है। एक्स्ट्रा लॉन्ग ईयर्स हेल्प टू ट्रांसफर आउट एक्सेस हीट फ्रॉम देयर बॉडी इन टू द एयर। उसके बाद हाँ, नाउ दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट गाइस, ये जो लाइन है ना, अगेन दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट गाइस, देर आर फोर टाइप्स ऑफ डेजर्ट। वैसे आप अगर टाइप करते बैठोगे ना तो आपको बहुत अलग अलग टाइप के डेजर्ट मिलेंगे। सबसे पहला जो डेजर्ट होता है वो होता है हॉट एंड ड्राई डेजर्ट। हॉट एंड ड्राई डेजर्ट फॉर एग्जाम्पल था। उसके बाद होता है सेमी एरिड डेजर्ट। सेमी एरिड डेजर्ट, इसका आप एग्जाम्पल ले सकते हो कोई भी पेनिनसुलर इंडिया में जो मतलब जैसे मराठवाड़ा है, विदर्भ है, तेलंगाना के कुछ पार्ट है, सेमी एरिड डेजर्ट। देन कोस्टल डेजर्ट का बेस्ट एग्जाम्पल है आपका अटाकामा डेजर्ट, और कोल्ड डेजर्ट तो आपको पता ही है। तो डेजर्ट चार टाइप के, एक होता है हॉट एंड ड्राई डेजर्ट, दूसरा होता है सेमी एरिड डेजर्ट, तीसरा होता है कोस्टल डेजर्ट, एंड फोर्थ होता है कोल्ड डेजर्ट। याद रहेगा हॉट एंड ड्राई डेजर्ट, सेमी एरिड, कोस्टल एंड कोल्ड, वी आर गोइंग अहेड। यहाँ पे आप देख लीजिए, हॉट एंड ड्राई डेजर्ट को ही हम एरिड डेजर्ट कहते हैं। टेम्परेचर बहुत वार्म होता है, ड्राई होता है ईयर राउंड। एग्जाम्पल है सहारा डेजर्ट अफ्रीका का, मोजावे डेजर्ट ऑफ यूएसए। उसके बाद जो सेमी एरिड डेजर्ट होते हैं, दे आर बिट कूलर देन हॉट एंड ड्राई डेजर्ट। लॉन्ग एंड ड्राई समर होते हैं और इनमें सम रेनफॉल होता है विंटर में, विंटर्स विद सम रेन। ये प्रिलिम्स के लिए याद रखना है आपको, सेमी एरिड डेजर्ट में विंटर में रेनफॉल होता है। याद रहेगा सेमी एरिड डेजर्ट में देर इज अ विंटर रेनफॉल। और कौन से क्लाइमेट टाइप में विंटर रेनफॉल होता है, कहीं कोई बता सकता है मुझे कौन से क्लाइमेट टाइप में विंटर रेनफॉल होता है? चलो बोलो, जैसे इक्विटोरियल क्लाइमेट टाइप में क्या होता है, रेनफॉल एवरी आफ्टरनून, वैसे ही कौन से क्लाइमेट टाइप में आपका विंटर रेनफॉल होता है, जल्दी बताओ। चलो आई एम वेटिंग फॉर योर आंसर गाइज क्विकली। सो इट इज गाइज मेडिटेरेनियन टाइप ऑफ क्लाइमेट, बड़ा फेमस और फेवरेट है यूपीएससी का। तो आपको वेस्ट एशिया में मेडिटेरेनियन सी के अराउंड जितने कंट्रीज है उन सब में मेडिटेरेनियन टाइप ऑफ क्लाइमेट मिलेगा। और क्या हम ये कह सकते हैं कि वहाँ पे हमें सेमी एरिड डेजर्ट मिल सकता है? बिल्कुल मिल सकता है। कोस्टल एरिया जो है ना, कोस्टल एरिया जैसे साउथ अफ्रीकन कंटिनेंट के कोस्टल एरियाज है या वेस्ट एशिया के कोस्टल एरियाज है जहाँ पे डेजर्ट है, उनको आप सेमी एरिड डेजर्ट कह सकते हो, दे आर नॉट एक्चुअल डेजर्ट्स। ओके, देन ये जो कोस्टल डेजर्ट्स होते हैं दे आर बिट मोर ह्यूमिड देन अदर टाइप्स ऑफ डेजर्ट। ह्यूमिडिटी सबसे ज्यादा कोस्टल डेजर्ट में है। ओके, सबसे ज्यादा ड्राई होते वार्म और कोल्ड डेजर्ट, ठीक है। उसके बाद अटाकामा डेजर्ट एग्जाम्पल है कोस्टल डेजर्ट का। सर ये कहाँ देखने मिलेगा, मैं दिखाऊंगा आपको, यहाँ देख लीजिए। अब बहुत ही केयरफुली इस मैप को ऑब्जर्व कर रहा है, मैं एक एक डेजर्ट बताते जाऊंगा आपको, बस उसे नॉर्थ टू साउथ याद रखना है। पहले हम नॉर्थ टू साउथ देखेंगे। अमेरिका में ग्रेट बेसिन, बताइए ग्रेट बेसिन इज ए कोल्ड डेजर्ट और वार्म डेजर्ट? मोजावे, बताइए मोजावे इज ए कोल्ड डेजर्ट और वार्म डेजर्ट? सोनोरन डेजर्ट, बताइए सोनोरन इज ए कोल्ड डेजर्ट और वार्म डेजर्ट? देन चिहुहुआन डेजर्ट, इट इज अ वार्म डेजर्ट। तो ये जो तीन डेजर्ट्स आपको दिखे ना नॉर्थ साउथ नॉर्थ अमेरिका में, दीज आर वार्म डेजर्ट। तो आपको नॉर्थ टू साउथ इन डेजर्ट को अरेंज करने के लिए अगर बताया जाए तो नॉर्थ अमेरिका में नॉर्दर्न मोस्ट ग्रेट बेसिन है विच इज अ कोल्ड डेजर्ट, देन मोजावे, सोनोरन एंड चिहुहुआन, दीज आर द वार्म डेजर्ट्स। उसके बाद आगे चलिए, आगे देखते हैं हम, ये पेरुवियन डेजर्ट देख लीजिए। पेरुवियन डेजर्ट ये नियरली आपको लाइक एरिड में मिलेगा, सेमी एरिड में आएगा ये पेरुवियन डेजर्ट। अटाकामा डेजर्ट ये भी सेमी एरिड में आएगा, एंड पैटागोनिया, इट इज अ कोल्ड डेजर्ट, इट इज अ कोल्ड डेजर्ट, ठीक है।
आइए हो गए नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका, अब आइए आप जो है अफ्रीका में। सबसे पहले सहारा डेजर्ट, तो सहारा डेजर्ट में जो इनर पार्ट है वो एकदम एरिड है, एक्सट्रीमली एरिड, उसके सराउंडिंग में एरिड, और उसके सराउंडिंग में साउथ में और नॉर्थ में देख लीजिए आप सेमी एरिड है, और फिर साहेल रीजन स्टार्ट होता है। तो ये सहारा डेजर्ट हुआ, देन ये दो डेजर्ट नामिब डेजर्ट कोस्टल डेजर्ट है, अटाकामा डेजर्ट कोस्टल डेजर्ट है, पेटागोनियन कोस्टल डेजर्ट है। तो ये नामिब डेजर्ट कोल्ड करंट की वजह से, अटाकामा डेजर्ट भी कोल्ड करंट की वजह से, और ये कलाहारी डेजर्ट, ठीक है। देन सोमाली चालबी और सोमालियन डेजर्ट, उसके बाद ये देख लीजिए अरेबियन डेजर्ट, थार डेजर्ट, तकली मकान डेजर्ट, काराकुम डेजर्ट, लुथ डेजर्ट, ग्रेट सैंडी एंड सिम्सन। दीज आर द डिफरेंट डेजर्ट, इनके बारे में आपको ऑलरेडी पता गाइज, ऑलरेडी पता है। तो आज के लिए इतना ही गाइज, मैंने पर्पजफुली आज ये क्लास में एक्चुअली आई वॉज प्लानिंग टू गिव अ हॉलीडे, लेकिन मैंने नहीं लिया। आज आज के बाद जितने क्लास हो गए हमारे वो एकदम राइट टाइम पे और उतने ही टाइम के लिए होंगे। कल से 1 जनवरी से किसी भी क्लास में आपको कम समय में नहीं दूंगा, और कंटेंट एकदम क्वालिटी मिलेगा, बेस्ट मिलेगा। आप कल से देखिए हम जो क्वेश्चन लेते हैं वो और भी बेटर होते जाएंगे, एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। सो फॉर टुडे दैट्स इट गाइस, बिफोर यू लीव यू नीड टू रिमेंबर दिस कोड, बिकॉज दिस कोड इज वेरी क्रूशियल एंड वेरी इंपॉर्टेंट इफ यू वांट 10% डिस्काउंट ऑन योर प्लस एज वेल एज आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन। सो डोंट फॉरगेट टू यूज दिस कोड, ऑल्सो यूज दिस कोड फॉर, हाँ सीनू वो रैबिट हमें मिलता है वार्म डेजर्ट में, किसी में भी आप अरेबिया में जाइए, थार में नहीं लेकिन मिडल ईस्ट वाले जितने डेजर्ट है वहाँ पे वो रैबिट मिलेगा, नॉर्थ अमेरिका में मिलेगा, ओके। सो SKUS कोड आपको अगर आपको कॉम्बैट के लिए एनरोल करना है तो डोंट फॉरगेट टू यूज SKUS कोड। उसी तरह आपके कोई फ्रेंड्स अगर नए नए अनएकेडमी पे आते हैं ना, तो दे कैन अनलॉक फ्री प्लान ऑफ अनएकेडमी विद द हेल्प ऑफ कोड SKUS, उनको SKUS कोड भी यूज करने के लिए करना कहना है आपको, ओके। That clear? This is my Telegram channel live. Please subscribe to this Telegram channel, क्योंकि अभी ये notes इसी Telegram channel पे upload होगी। This is my Unacademy profile. Please follow me on Unacademy. And yes, don't forget to dedicate your hats to me on Unacademy profile. So that's it for the day, guys. Thank you very much. This was the last but one lecture of 2020. इसके बाद वाला जो हमारा environmental ecology का lecture होगा, वो 2021 में होगा, क्लियर। सो दैट्स इट, थैंक यू वेरी मच, वी आर मीटिंग अगेन एट 4 PM विद एन ऑसम टेस्ट, फुल ऑफ एनर्जी वो टेस्ट होगा, और हम पार्टी भी करेंगे उस क्लास में, मतलब 4 PM वाला जो क्लास होने वाला है ना हमारा, उसमें हम पार्टी भी करेंगे, ठीक है। अब उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आप जब क्लास में बैठोगे ना तो आपकी जो भी पार्टी के आइडिया है ना, आप कोल्ड ड्रिंक लेकर बैठ सकते हो, पिज्जा लेकर बैठ सकते हो, केक लेकर बैठ सकते हो, कुछ भी लेकर बैठना है आपको। और फिर आपको क्या करना है, 4 बजे वाली क्लास में आपको वो सेल्फी क्लिक करनी है कि हाउ यू आर सेलिब्रेटिंग यूर 30।